आपको लगता है कि उंगलियों की चटकने की आवाज आपके लिए बुरी है, फिर से सोचिए। बहुत से लोग मानते हैं कि इससे गठिया या अन्य जोड़ों की समस्याएं हो सकती हैं, लेकिन यह सिर्फ एक मिथक है। जब आप अपनी उंगलियां चटकाते हैं तो न तो आपकी हड्डियों को कोई नुकसान होता है और न ही कोई लंबी अवधि की समस्या पैदा होती है। असल में यह सब जोड़ों के अंदर बनने वाले गैस के बुलबुलों के कारण होता है। ये बुलबुले स्वाभाविक रूप से सिनोवियल फ्लूइड, स्नोवियल द्रव में बनते हैं और जब ये फूटते हैं तो वही आवाज सुनाई देती है, टप। यह सिर्फ गैस का रिलीज होना है, बिल्कुल सुरक्षित और बेहद संतोषजनक। तो बेफिक्र होकर आगे बढ़े और चटकने का मजा लें।